समझने वाले हैं डिफरेंट प्लांट्स के बारे में एंड पार्ट्स ऑफ प्लांट्स के बारे में। जैसे हमारे बॉडी पार्ट्स होते हैं ना, हमारे बॉडी पार्ट्स हमने करी थी ना एक्टिविटी, आईज। क्या क्या होते हैं हमारे बॉडी पार्ट्स? टच इट विद मी। आईज, नोज, मरियम, लिप्स, कारुष नो, लिप्स, शोल्डर, एंड ऐसे ही प्लांट्स के भी बॉडी पार्ट होते हैं, है ना। चलो आओ, कम फिर, लेट्स कम इनसाइड एंड टॉक अबाउट द बॉडी पार्ट्स ऑफ प्लांट, एक्चुअली पार्ट्स ऑफ प्लांट्स, राइट। चलिए आगे होइए थोड़ा सा। वेरी गुड। चलो सभी यहाँ पर आओ। कम। नाउ व्हाट इज दिस? ट्री। व्हाट इज दिस? ट्री। कितना बड़ा ट्री है ना। एंड लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट बॉडी पार्ट जो हमें सबसे आगे दिखाई दे रहा है। दिस व्हाट इज दिस? ट्रंक। जैसे हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स होते हैं, दिस पार्ट ऑफ ट्री का जो ये वाला पार्ट है, यहाँ से शुरू होके और ऊपर तक, दिस इज ट्रंक। दिस इज ट्रंक। और सॉइल के नीचे क्या है? सॉइल के अंदर कौन सा बॉडी पार्ट है प्लांट्स का? रूट्स। कौन सा पार्ट है? रूट्स। नाउ इफ आई कैन शो यू, ये देखो, ये जो छोटा सा पौधा है, ये इससे टाइट है ना, देखो ये बाहर निकल रहा है नहीं ना। क्यों नहीं निकल रहा? क्योंकि अंदर कोई बॉडी पार्ट है प्लांट का। कौन सा बॉडी पार्ट है? आई विल शो यू। वेट। सी, ये रूट्स नजर आ रहे हैं? ये देखो जो सॉइल लगा हुआ है, तो ये वाला जो बॉडी पार्ट होता है प्लांट्स का, जो पार्ट होता है, दिस इज रूट। ये कहाँ पर होता है? सॉइल के अंदर। कहाँ होता है ये? सॉइल के अंदर। ये सॉइल, ये ट्री को हेल्प करता है स्टैंड रहने में, खड़ा रहने में। अगर ये नहीं होएगा तो ट्री इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाएगा, है ना। ट्री क्या होएगा? गिर जाएगा, है ना। ऐसे कैसे खड़ा रहेगा? उसको नीचे से सपोर्ट कौन देता है? रूट्स। और रूट्स ही ट्री को वाटर भी देता है। क्या देता है? वाटर। जो पानी, हम पानी कहाँ डालते हैं प्लांट्स में? रूट के ऊपर। और फिर जो रूट्स होते हैं वो पानी लेके और ऊपर ट्री के पास पहुंचाते हैं, राइट। अभी देखो ना, ये वाला पार्ट ट्रंक है ना। यस मैम? यस, दिस पार्ट इज ट्रंक। नाउ अब जब यहाँ से ये दो, अभी ये यहाँ तक कितने पार्ट है? यहाँ के 1 है। अब ये ऊपर जाके जब अलग अलग हो गया, सो दिस इज नोन एज ब्रांचेस। क्या हो गए ये? ब्रांचेस। व्हाट आर दीज नाउ? अभी ये ट्रंक नहीं है। ट्रंक जब तक ही होता है जब तक वो 1 सिंगल पार्ट में रहता है। जब ये आगे ऊपर आके अलग अलग हो जाते हैं, सो दिस इज ब्रांचेस। ब्रांचेस। और ये ग्रीन कौन सा पार्ट है? लीव्स। लीव्स आर ऑफ विच कलर? ग्रीन। आपको पता है प्लांट्स के लिए खाना कौन बनाता है? मम्मी नहीं बनाती प्लांट्स के लिए खाना। मम्मी तो हमारे लिए खाना बनाती है। प्लांट्स का खाना बनता है लीव्स में। प्लांट्स का खाना कहाँ बनता है? लीव्स के अंदर। पानी कौन देता है? अभी पढ़ा था हमने, पानी कौन देता है? रूट्स। पानी कौन देता है? रूट्स। और खाना कौन बनाता है? लीव्स। खाना कौन बना? मम्मी खाना हमारे लिए बनाती है, ट्री के लिए खाना लीव्स बनाते हैं। ओके। एंड देन और क्या होता है प्लांट के अंदर? फ्लावर एंड फ्रूट। नाउ सी, इफ वी कम टू दिस प्लांट, इसके पास छोटे छोटे फ्लावर्स हैं। ये व्हाइट कलर के फ्लावर्स हैं, छोटे छोटे। हाँ, और ये वाला देखो, ये वाला कितना सुंदर है। सो दिस इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ प्लांट, फ्लावर, है ना। द वे वी हैव डिफरेंट पार्ट। इधर आओ सभी, देखो लियाश्री, कम। सी, दिस इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ प्लांट। और ये वेजिटेबल।
तो प्लांट्स के जो दो डिफरेंट और पार्ट होते हैं, एक फ्लावर होता है और एक होता है फ्रूट्स ऑब्लिक वेजिटेबल। या तो किसी में फ्रूट होता है या किसी में वेजिटेबल। प्लग नहीं करेंगे लिया हरी, नो नो नो, यस, व्हाट इज दिस? दिस इज वेजिटेबल। सो वी हैव स्टडीड अबाउट डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट्स। नाउ टेक द डिवीजन ऑफ इट। रूट्स, रिपीट आफ्टर मी, रूट्स, ट्रंक, branches, leaves and flowers। ध्यान रखेंगे सभी? हम फिर से रिवाइज करेंगे इसको, ओके? जब तक आप ध्यान रखेंगे। थैंक यू सो मच किड्स, थैंक यू।